23 मई 2021 Mytelenor app question answer test your skill. What is the name of the only bird which can fly backward? Hummingbird. In which month is the earth the closest to the sun? January. What is the first element on the periodic table? Hydrogen. Which is the hottest planet in the solar system? Venus. फ्रेंड, आखिरी सवाल का जवाब बताने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि अगर इन सवालों से आपकी नॉलेज में इजाफा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरे चैनल पर रोज़ाना 5 सवालों की वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सके। विच इज़ द लार्जेस्ट कंट्री इन द वर्ल्ड? रशिया।